हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ। पहले मैं आपको सुना दूँ थोड़ी आवाज़। ये जैसे आप कहीं बात कर रहे हैं व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे या किसी में भी, तो ये आपको आवाज़ आती होगी। और इससे क्या पता चलता है कि आप कहीं बात कर रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि किसी को पता ना चलेगा आप कहीं बात कर रहे हैं, तो आप इसे कैसे ऑफ कर सकते हैं, मैं आपको छोटी सेटिंग बताने जा रहा हूँ। आप कौन है सेटिंग पे आप आते ही आपको दिखेगा प्रेफरेंस का ऑप्शन। यहाँ आपको नीचे आना है और यहाँ पे की टैब पे देखिए, आपको यहाँ साउंड का और की वाइब्रेशन, इसको आप ऑफ कर दीजिए, तो आपको ये आवाज़ अब नहीं आएगी। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो मुझे ज़रूर बताएं। धन्यवाद।